एक बंदर एक बेर के पेड़ पर बैठकर मजे से बेर खा रहा होता है। तभी एक शेर वहाँ से गुजर रहा होता है। अचानक शेर के पैर में एक कांटा चुभ जाता है। शेर दर्द से जोर जोर से दहाड़ने लगता है। बंदर शेर को दर्द में देखकर तुरंत पेड़ से नीचे उतर आता है। बंदर हिम्मत दिखाते हुए शेर के पैर से कांटा निकाल देता है। शेर खुश होकर बंदर को एक सीटी देता है और कहा, इसे बजा देना, मैं तुरंत आ जाऊंगा। कुछ समय बाद एक लकड़हारा उस पेड़ के पास आया और बेर के पेड़ को काटने लगा। बंदर घबरा गया और उसने तुरंत सीटी बजाई। जैसे ही सीटी की आवाज आई, शेर जंगल में से दौड़ता हुआ आया। शेर को देखकर लकड़हारा डर के मारे कंपने लगा और अपना धोती उठाकर भागने लगा। फिर भी किसी ने लाइक नहीं किया।